अभी जैसे बारिश का सीजन चालू हो गया है, तो अभी हम काफ़ी सर्दी खांसी के प्रॉब्लम देखते हैं। इसमें स्पेसिफिकली ये देखा गया है कि ये बारिश या जो वेदर चेंज होता है, ये सिर्फ टेम्पररीली ट्रिगर होता है। प्राइमरीली अंदर से इन लोगों को जो पोलन्स या परागकण होते हैं, और अभी ये डैम्प वेदर की वजह से बुरशी के कण और धूल के कीटाणु, डस्ट माइट्स गद्दों में और ये बढ़ जाते हैं। उसी के कारण अंदर से ही इन्फ्लेमेशन होता है और उसके ऊपर फिर ये इन्फेक्शन हो जाते हैं।